What is gender-based crimes or gender-based violence? You know, gender-based violence is actually the violence directed against a person on the basis of his gender or sex, including acts like physical, mental, sexual harm, suffering, threats of such acts, like knowing such acts, or threats of such acts. Similarly, depriving them from the liberty. If we talk about its types, it has major five types, like the sexual violence, physical violence, emotional and psychological violence, harmful practices, and the last one is socio-economic violence. We will discuss each of them. In sexual violence, include actual, attempted, or threatened rape, including marital rape, sexual abuse, exploitation, forced prostitution, transactional harassment, intimidation, humiliation, all such acts that are related to sexual issues that are operated using the power against the will of some person. And most typically, it is generally considered against the woman. Like the males do such acts against women. Second is the physical violence. It includes physical assault, slavery, slave-like practices, trafficking, like beating the woman in a very, you can say, abusive manner, like considering them the slaves, like treating them as slaves, like treating them as subordinates, all these acts. And third is the emotional and psychological violence. In emotional and psychological violence include insult, cruel, degrading, compelling a person to engage in humiliating acts, placing restrictions on liberty, freedom of movement, all these things that limit the movement of some person, that to play, you can say, with the feelings of some person using the force, like to, you can say, psychologically press someone, all these things come under the heading of emotional psychological violence. Okay? And the fourth one is harmful traditional practices. Emotional psychological violence. Traditional practices. They include forced marriages, child marriages, honor killing, dowry killing, infanticide. जैसे इस्लाम से पहले था कि बच्चियों को पैदा होते मार दिया जाता था. Sex selective of the abortion practices means के like in our society too. Still it is being practiced if the during pregnancy it comes to know that it is a female, the mother is forced to have the abortion. Similarly, sex selective neglect, you can say gender selective neglect, to neglect the in our families, even that the illiterate families, they practice that the females, like the sisters, they are not treated equally, brothers, in the home.
and denial of education, it's very common in our villages, economic opportunities denied. So all these things that are going on in our society, in which the females are deprived of their rights, all these practices, all these traditions, they are actually the violence against, you can say, women. Or you can say it as a gender-based violence. It's not common in our country, that it is common in almost all developing countries. Okay? And the last one is the socio-economic violence. You know, in jobs too, in some societies, the women are not encouraged whether the males are selected, the males are preferred. So this side of deprivation, this side of discrimination, this side of differential treatment that is based upon the gender, selecting one gender and deprive the other gender, it is called the socio-economic violence. So these are the five major types of the violence that are being practiced in almost each and every society in one or the other. No society is safe from this. One thing that I want to convey here very clearly, if someone links this to Islam, it is totally wrong. Just, I can say, the clerics, the clergymen, the mullahs, they just wrongly interpret the Islam. Islam has given equal right to the woman. Like you can say, if she is mother, your Jannah is behind her feet. If she is your sister, she has equal rights in your property. If she is your wife, Islam says, treat her just like yourself. Feed her just like yourself. Give her clothes to wear just like yourself. Just like yourself means that of equal value, of equal, price. Not the inferior ones. And if she is your daughter, Islam has said that if a person has two daughters, he treats them very nicely, he educates them, and he got them married with some good men. At the day of judgment, that person will be near to the Holy Prophet, just like these two figures. So, interpreting it, linking with Islam, that Islam deprives the woman from their right, or Islam discriminate, there is no philosophy, there is no evidence behind it. It is just our own interpretation, that we take the things on the wrong side. If we go deeply, the rights that Islam has given to the woman, no other society has. And the thing that goes toward violence, they are not linked to Islam, rather they are linked to our primitive societal behavior, to our traditions, to our socio-cultural context. No. Yes, psychological key example. Yes. In psychological life, you treat your sisters wrongly at home, you treat your wife wrongly at home, you just torture her emotionally. What the physical may have been? Emotionally, I said emotionally. No. Third gender ki baat pretty negligible, because third gender is about 0.01%. वो बात आपकी ठीक है, लेकिन ज्यादा इसको ट्रीट किया जाता है मेजॉरिटी वुमेन की। Okay. Now we will go toward the causes. The first cause behind the gender-based violence are the physical factors. Physical factors, first is lack of
physical security, and the second is poverty. You know, owing to breakup of law and order, presence of armed forces, groups, collapse of law enforcement, just this institution, family, social, community structure, women and girls are particularly vulnerable when leaving their communities in search of work, food, water, fire. You know, when a male goes out of home, the family is not much worried. Family knows he can defend him. And moreover, no one will harm him unless he harms others. But for women in our society, not only in our society, rather than in other societies too, there is a major issue of physical security. That they are very delicate creature of God. That is why they are most vulnerable for attacks from a stranger or someone who show intimidation towards. And the second thing is the poverty. You know, lack of education, lack of livelihood opportunities, inadequate access to shelter, food, water, fuel, income generation, they increase the gender-based violence. For example, I will just again put an example from the history. You can see many of the women, they turn toward prostitution in their life. I don't say it is the right profession, but if we go deeply behind this, majority of them are poverty stricken. I don't say that it is the right way to lead the life, but majority of them will say to you that I am going toward this side just due to poverty. Okay? Because poverty is the thing that can, you can say, compel us to do each and everything in life. Not only the prostitution, many other sins that we do, the things behind are the, you can say, poverty. Okay? The second factor are the social, cultural, and political factors. Lack of physical security. Second sort of factors are the social, cultural, political. In this, first of all, discriminatory social, cultural, religious laws, norms, taxes that marginalize women and girls and fail to respect their rights. You can see in patriarchal societies, male-dominated societies, most of the decisions, most of the matters of life, they are in the hands of men. So women are marginalized. However, according to the UN Charter, Pakistan is acting almost on all the classes of that, like in the last 5 years, there are so many job opportunities for women. Even for the commissions, like the Public Service Commission, Punjab, or Federal Public Service Commission, special seats for women have been arranged to compensate for their neglect. उसपे सीटें दी गई स्पेशल वुमेन के लिए क्योंकि कोटे को मुकम्मल किया गया ठीक है फिर उसके बाद यू नो नॉर्डेज जितनी भी सीट्स आती हैं उसमें वुमेन की स्पेसिफिक कोटा बेस्ड सीट्स भी होती है तो नॉर्मली क्या है इन आवर सोसाइटीज द वुमेन आर मार्जिनलाइज्ड बेस्ड अपॉन द सोशल कल्चरल ग्रुप फॉर एग्जांपल आर द मैटर्स मोस्टली रिलेटेड टू द मैरिजेस रिलेटेड टू द प्रपोजल्स related to, you can say, our political setup, like the elections. In many of the cases, and majority of the cases, the males are dominant. Not only in our country, but in the most East and every country of the world. This is a big cause. UN ने इसमें कुछ साल पहले कहा था कि आपके कंट्री के अंदर आपने वुमेन को इक्वल रिप्रेजेंटेशन नहीं दी मुशायरफ के दौर में आपने देखा बहुत सारे फीमेल एमएनए एमपीएस भी सिलेक्ट हुई फिर उसके बाद पब्लिक सर्विस कमीशन से कहा गया कि वुमेन कोटे की सीटों को पूरा किया जाए तो उसमें हर डिपार्टमेंट के अंदर आप जो चल रहा है उसमें 20% कोटा वुमेन का है कि अगर कहीं पे 5 सीट्स हैं तो उसमें 1 सीट वुमेन की एक्सक्लूसिव है उस पर मेल्स नहीं आ सकते
और उसके अलावा बाकी सीटों पे भी जो है वो ओपनली बैलेट में कंप्लीट करके आगे आ सकते हैं. बट इफ वी गो इन द पास्ट लाइक 5 ईयर बैक 10 ईयर बैक तो उस वक्त ऐसा नहीं था. तो अब वुमेन जो है उस लेवल तक सोसाइटी में मार्जिनलाइज नहीं है जितना कि पहले. मोर ओवर जितनी अपॉर्चुनिटीज आप उनके लिए है, इवन मैं आपको बताता हूँ आई गॉट एडमिशन इन यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर 2003. तो एट दैट टाइम देयर वर नो वुमेन इन आवर डिपार्टमेंट एग्रोनॉमी में. बट नाउ मेनी ऑफ द गर्ल्स आर डूइंग एमएससी पीएचडी इन एग्रोनॉमी टू. और बाकी भी जो वुमेन फीमेल्स की रेशियो थी, गर्ल्स की रेशियो थी, दैट वाज लेस एज कंपेयर टू द मेल. बट नाउ द रेशियो इज हायर एज कंपेयर टू मेल. तो दिस इज द इक्वल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द राइट्स. Are granting equal rights to the women, and it will take some time to reach to this equalization. Okay. The other factor is collapse of family, social, and communal structures. You know, disputed roles within the family often expose women and girls to risk, limit coping mechanism and avenues for protecting and leading. अब देखिए हमारी families में लड़ाई हो. What results? Who is at the risk? Who is at the last moment? Divorce हो जाएगी, घर टूट जाएगा. Male has no problem, but female has so many problem. So this is the dilemma that if there is problem, it should be for both, and if there is not problem, it should not be for each and every. But to reach to this point, it will take some time. अगर हम कहें कि हम इस चीज पे एक साल में, दो साल में, चार साल में चले जाएंगे. मैं इस चीज को ठीक नहीं कहता, लेकिन आप देखें कि पिछले 5 सालों के अंदर कोर्ट्स के अंदर जो डिसोल्यूशन ऑफ मैरिजेस के केसेस हैं, उनकी तादाद बढ़ी है. पहले क्या था कि मेल अगर फीमेल के ऊपर जुल्म कर रहा था, उसके जो राइट्स हैं वो डिप्राइव कर रहा था, तो वो बोलती नहीं थी. लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता क्या है, कुछ शऊर आ रहा है, कुछ जो है वो आप कह सकते हैं कि लोगों के अंदर अवेकनिंग आ रही है, जो समझे की सोचने की सलाहियत आ रही है. हम इसको एक स्टिग्मा समझते थे, लेकिन आज तक नहीं कहता कि वो चीज ठीक है. लेकिन क्या है कि इस तरीके से जो है वो सोसाइटी के अंदर कुछ बेहतरी लाई जा सकती है. बट इट विल टेक सम टाइम टू रीच टुवर्ड दिस इक्वल राइट्स. द अदर फैक्टर इन दिस हेडिंग इज लैक ऑफ कॉन्फिडेंस आर ट्रस्ट. लैक ऑफ कॉन्फिडेंस आर ट्रस्ट. अब देखिए हमारी सोसाइटी के अंदर whenever there is a problem, we do not consider male as the at fault, rather we consider female at fault. This is the biggest unjust behavior of our society. तो इसमें क्या होता है कि they don't have the trust. और ये जो lack of trust है, it compel them not to speak for their rights. This is another cause for the gender based violence in our society. The third major cause is that मैंने वही बात की है ना, मैंने वही बात आपसे की, मैंने थोड़ी सी शॉर्ट कर दी कि उसमें जो मर्द इल्जाम हम हमेशा उसको ठहराते हैं. द फोर्थ इज द जुडिशियल बैरियर्स. यू नो लैक ऑफ एक्सेस टू जस्टिस, लैक ऑफ एडिक्वेट एंड अफोर्डेबल लीगल सर्विसेज, लैक ऑफ विक्टिम प्रोटेक्शन मैकेनिज्म, inadequate legal framework, all these things that, you know, even in our courts, the dominant part are the males and women have are not with equal rights. So, gender mein male or female dono aate hain, aap kaun bhi bol female ko. Main usme bataya maine pehle ki zyada tar iski perception jo hai wo female se related. एंड पे आके मैं मेल रिलेटेड बातें भी करूंगा, उसमें बताऊंगा कि वेयर द राइट्स ऑफ मेल्स आर वायलेटेड बाय द वुमेन. लेकिन इसको मैं एंड पे डिस्कस करूंगा.
अगर मैं दोनों को साथ लेके चलूं मैं समझ कुछ भी आ गया, पहले मुझे एक जेंडर को डिस्कस कर दे। अब बात समझ आ गई। तो नेक्स्ट फैक्टर इज द इंडिविजुअल बैरियर्स, द जुडिशियल बैरियर, यू नो, लैक ऑफ एक्सेस टू द लीगल सर्विसेज, लैक ऑफ एक्सेस टू द विक्टिम सपोर्ट सर्विसेज, ऑल दीस थिंग्स कम्स इन द जुडिशियल बैरियर। एंड द नेक्स्ट इज द इंडिविजुअल बैरियर्स, individual barriers, threat of fear of stigma, isolation, societal excluding. Like this, we are just discussing an example that if a woman is physically violated by some men, many of the times she doesn't speak on account of stigma, that if she will tell someone, people will know, there will be so many problems for her in the society, in the no one will accept. This is the biggest barrier toward telling about the gender-based crimes. And I have read in some paper that regarding rape cases, at national level only 10% cases are reported. The other 90% due to this factor are not reported. The woman remains silent due to the stigma which become associated. पनिशमेंट हाउ फॉर एग्जाम्पल मेनी ऑफ द टाइम द क्रिमिनल बिलोंग टू वेरी स्ट्रॉन्ग सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी एंड इफ शी विल स्पीक अगेंस्ट हर he can do the same or worse than that in future because. Similarly, the community, just as I have told you, community will say, just to argue, that why she said, why she spoke, why she got involved. And another thing is the authorities. All these things, they have come under the individual barriers that her life, her respect, it will be at compromise. She will have to face so many things for the whole life. And the last one is that humanitarian programming obstacles. Prioritize this, like as our society is much at the hand of clerics, that is why the implementation of humanitarian programs is not in its full spirit. Similarly, weak links with other assistance and protection programs in our society. अब मैं आपको इसकी एक छोटी सी एग्जाम्पल देता हूं। मैं इस्लाम को गलत नहीं कह रहा। जिस वक्त प्रिंटिंग प्रेस आया है तो हमारे इन उलमाए किराम ने प्रिंटिंग प्रेस को हराम करा दिया। फिर जब स्पीकर आया, लाउड स्पीकर, इसको भी हराम करा दिया कि अंग्रेज की इजाद। जैसे आज कोरोना की वैक्सीनेशन के बारे में बहुत से फतवे दिए जा रहे हैं। इससे पहले आप चले थे पोलियो की वैक्सीनेशन के लिए, केपीके में क्या कुछ करते रहे। इसी तरह इस्लाम कतन ये नहीं कहता कि आप वुमेन को उसके राइट ना दो। इस्लाम कहता उसको खिलाओ पिलाओ, उसको अपनी जो है वो मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने दो। इवन यहां तक इस्लाम कहता है कि उसका रिश्ता पुष्ट उसकी मर्जी से करो। अगर आप उसका कहीं रिश्ता कर रहे हैं तो आप उससे उसकी मर्जी पूछो, अगर वो एग्री नहीं है उसकी शादी ना करो। लेकिन हमने अपने जो है वो सोशियो ट्रेडिशनल जो सिनेरियो है उसको फुली इंप्लीमेंट करने के लिए और इसको फॉर एवर अपनी स्लेव बनाने के लिए इस्लाम का सहारा लिया।
इस्लाम इस चीज की इजाजत नहीं देता, कतर नहीं देता। और मैं उसकी सबसे बिगेस्ट एग्जांपल देता हूं कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त अपनी बेटी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का रिश्ता अली से लिया तो पूछा था, पूछे बगैर नहीं किया। इसी तरह एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू में इस्लाम कहता है गो विद द सोसाइटी। तो गो विद द सोसाइटी का मतलब क्या है कि आप वुमेन को भी एजुकेशन से इक्विप करें। फरमाया जिसकी दो बेटियां दिए जाए उसने उनकी परवरिश की और उनको अच्छे मर्दों के साथ ब्याह दिया। क्यामत के दिन वो शख्स मेरे इतना नजदीक होगा कि जितना ये दो उंगलियां बराबर। फिर ना इस्लाम ने इसको इसके राइट से मना किया, किसी तरह से मना नहीं किया। इवन आप देखें कि इस्लाम से पहले क्या था सोसाइटी में, और इस्लाम ने इसको हर जगह इक्वल राइट्स दिए, प्रॉपर्टी में राइट दिया। तो मेरे कहने का मकसद यह है कि जो ह्यूमैनिटेरियन प्रोग्राम इंटरनेशनल लेवल पे चलते हैं, हमारे जो सो कॉल्ड क्लेरिक्स हैं उनको फुली इंप्लीमेंट इसलिए नहीं होने देते कि जो मजहब की बेस पे इनकी उजारादारी हो। बात समझ आई नहीं? तो ये थी कॉजेस, फिजिकल फैक्टर्स, सोशल कल्चर पॉलिटिकल फैक्टर्स, जुडिशियल बैरियर्स, इंडिविजुअल बैरियर्स, ह्यूमैनिटेरियन प्रोग्रामिंग ऑब्स्टेकल्स। No. मैंने इसके अंदर इसके बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस भी दिए हैं। ये मुझे बड़ा अच्छा आर्टिकल मिल गया था, इसको जरूर पढ़िएगा सब लोग। मसलन कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, अब फेटल में क्या है, होमिसाइड हो सकती है, सुइसाइड हो सकती है, मैटरनल मोर्टैलिटी हो सकती है, इन्फेंट मोर्टैलिटी हो सकती है, डिजीज हो सकती है। फिजिकल में क्या है, इंजरी हो सकती है, शॉक हो सकता है, डिजीज हो सकती है, ये बहुत कुछ लिखा है। और इसको आप सारे आर्टिकल को जरूर पढ़िएगा, ठीक है। मैं चूंकि टॉपिक के साथ स्टिक रहना चाहता हूं, ये मूव करते हैं तस्वीर वगैरह बना बना दे। तो अगर हम जेंडर बेस्ड वायलेंस के कुछ स्टैटिस्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो 35% women worldwide have experienced either physical or sexual violence globally. 7% of women have been sexually assaulted by someone other than the partner. Okay? Similarly, 38% of murders of women are committed by intimate partners. And 200 million women have experienced female genital mutilation or cutting. Female genital mutilation means कि उसका जो उसमें तनासल है उसको काट दिया जाता है। ज्यादातर ये अफ्रीकन कंट्रीज के अंदर होती है ये चीज। कितने परसेंट है? It is about 200 million women. According to study carried out in 2009. By Human Rights Watch, it is estimated that between 10 to 20% of women in Pakistan have suffered from abuse. अब ये abuse, ये मैंने जो different type लिखे, इसमें sexual abuse भी हो सकता है, physical abuse भी हो सकता है, emotional abuse भी हो सकता है, harmful traditional practices भी हो सकती है, या socio-economic violence भी हो सकती है। तो आप इसमें कह सकते हैं कि every fifth woman has gone through one or the other type of gender-based violence. Okay? No. अगर हम gender-based violence जो है, इसकी जो है वो socio-economic और cultural factors की बात करें, तो कुछ मैंने discuss कर दिए हैं। ये यहाँ पर मैंने diagram दिया है, इसको जरूर पढ़िएगा। इसके अंदर क्या है, ये आपकी बहुत help करेगा। Patriarchal and sexist views. This is the biggest cause. All other causes, they revolve around this cause. Patriarchal society. फिर उसके बाद prejudice, family sphere, lack of economic resources, so many things they are involved in it. अब मैंने इसके अंदर आपके साथ जो है तकरीबन
सारे के सारे फैक्टर्स जो है वो डिस्कस कर दिए हैं। अब जो ट्रेडिशनल एक मैंने यहाँ पे टॉपिक दिया, बार बार वो पूछ लेता है सोशियो इकोनॉमिक वायरस को, तो सोशियो इकोनॉमिक वायरस की बात करता है तो फिर आपने इसको किस तरह से एक्सप्लेन करना है। अंदर बाद में वो आपसे पूछ लेता है व्हाट इज सोशियो इकोनॉमिक्स जेंडर बेस्ड वायलेंस। कभी वो आपसे पूछता है डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ जेंडर बेस्ड वायलेंस इन पाकिस्तान, ठीक है। कभी वो आपसे पूछ लेता है हाउ जेंडर एंड क्राइम्स आर लिंक्ड इन पाकिस्तान। तो इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो मर्डर है, सेकेंडरी एसिड थ्रोइंग है, थर्डली फोर्स मैरिजेस है, फोर्थली रेप या गैंग रेप है, फिफ्थली एबडक्शन और किडनैपिंग है, सिक्सली डोमेस्टिक टॉर्चर है, सेवेंथली कस्टोडियल वायलेंस है, एंड लास्टली सेक्सुअल हरासमेंट है। Now we will discuss each of them in detail. ये जो पहला क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाया है ये है टाइप्स एंड फैक्टर्स बिहाइंड है। ये टाइप्स है पांच मेजर, ये फैक्टर्स बिहाइंड है। समझ आ रही बात की? जो आप मैं करवा रहा हूं वो है कि पाकिस्तान के अंदर जो जेंडर बेस्ड वायलेंस है वो किस तरह से प्रिवेलेंट है। मेरी बात समझ आई है? तो सबसे पहली चीज वो है मर्डर। तो मर्डर यू नो इसकी डेफिनेशन क्या है, एक्ट ऑफ किलिंग पर्सन अनलॉफुली विद इंटेंशन, सबसे हार्शेस्ट वायलेंस है और ये बड़ा सिग्निफिकेंट है दुनिया के अंदर। पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के अंदर जो है हर साल तकरीबन 12,000 लोग जो है उनको कत्ल कर दिया जाता है। तो बहुत से कंट्रीज की तरह पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसके मुताबिक इम्प्रिजनमेंट या लाइफ इम्प्रिजनमेंट या डेथ है, जिसको कैपिटल पनिशमेंट कहते हैं। तो पीपल आर मर्डर फॉर सो मेनी रीजंस इन पाकिस्तान, लाइक रिवेंज बाय अपोनेंट, पॉलिटिकल रीजंस, ट्राइबल एंड डोमेस्टिक डिस्प्यूट्स, और हॉरिफिक रूट कॉज ऑफ मर्डर विच इज कंसिडर्ड टू बी अ मेजर सोर्स ऑफ कंज्यूमिंग द लाइफ ऑफ पीपल, इट इज द मर्डर इन द नाम ऑफ ऑनर। इसको आप ऑनर के लिए भी कह सकते हैं, ज्यादातर सिंध के अंदर प्रिवेलेंट है, पंजाब में भी कभी कभी हो जाती है। क्यों एक जो है वो कपल अपनी मर्जी से शादी कर ले तो लड़की के घर वाले दोनों को मार देते हैं, इसको ऑनर किलिंग कहते हैं, ठीक है। तो इट इज मच प्रिवेलेंट इन आर सोसाइटी। आप यूं कह सकते हैं कि सिटीज के अंदर या एजुकेशन के साथ लोगों में कुछ शऊर तो आ गया है, लेकिन स्टिल दिस प्रैक्टिस इज वेरी कॉमन इन आर कंट्री। सेकंड इज द ऑनर किलिंग। ऑनर किलिंग इसी की टाइप है जिस तरह मैंने बताया कि वुमेन आर मोस्टली विक्टिम। हमारे तमाम प्रोविंसेस के अंदर जो है इसके डिफरेंट नेम्स हैं, मसलन पंजाब में इसको कालाकारी कहा जाता है, सिंध में इसको कारोकारी कहा जाता है, और बलोचिस्तान में इसको सेवाकारी कहा जाता है, और एनडब्ल्यूएफ की जिसको आप केपीके कहते हैं उसमें इसको टर्टूरा कहा जाता है। तो यूएनए का एक इदारा है यूएनपीएफ,
यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड हर साल इसके मुताबिक पाकिस्तान के अंदर एवरी ईयर अबाउट 1000 वुमेन आर किल्ड ओनली इन द नेम ऑफ ऑनर. इस क्वेश्चन के अंदर डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है. 1000 वुमेन इदारे का नाम है यूएनएफपी, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड, और ये इदारा कहता है कि पाकिस्तान के अंदर हर साल ऑलमोस्ट 1000 वुमेन जो है they are murdered in the name of honor killing. और जैसे मैंने बताया कि पंजाब में इसको कालाकारी कहते हैं, सिंध में कारोकारी, बलूचिस्तान में सियाकारी और केपीके में टाटूरा कहा जाता है. तो बहुत से पीपल यू नो हु आर फ्रॉम द विलेजेस, हु आर फ्रॉम द बैकवर्ड एरिया, इट इज अ वायलेंस व्हिच मे नॉट बी वायलेंस रादर देन एक्ट बाय मेन to protect the honor of this family, which according to their perception give them full liberty to kill their wife if they doubt they have illicit relation with someone else, and also kill their daughter and sister who marry someone after their own heart and going against their family's consent, so that they could teach them and other female members a lesson. मतलब इसकी दो कारण होती हैं. If you see some women involved in some sort of illicit relation, तो गैरत के नाम पे कत्ल कहते हैं, और या जो है इस तरह मैंने बताया कि लव मैरिज का कुछ सीन हो, तो इसमें अगर फीमेल को या दोनों को मार दिया जाए तो इसको हम ऑनर किलिंग कहते हैं. तो इसको जो है हमारे विलेजेस में या यू कह सकते हैं कि लोगों में इन जनरल इसको मर्डर नहीं कहा जाता, इसको कहा जाता है कि हमने फैमिली की इज्जत को बचाया. कानून तो कहता है, कानून तो अलाउ नहीं करता, कानून तो पूरी प्रोटेक्शन देता है. इवन यहाँ तक कि अगर कोई कपल लव मैरिज कर रहा है वो अपने बयान देता है जाकर कोर्ट पे, तो उसके बाद जो इलाका कह दे वहां के हमें खतरा है, तो इलाका मजिस्ट्रेट जो है जज बताएगा उसको लिखता है उनकी प्रोटेक्शन के लिए. लेकिन यू नो के कितना आप किसी को बचा सकते हैं. अब जो इलाका मजिस्ट्रेट SHO को लिख रहा है, SHO ने ये तो नहीं 24 घंटे उनके साथ रह सकते, तो एक मैस परसेप्शन चेंज होनी चाहिए. इतना सुनने में आता है कि जैसे पुलिस में जाते हैं, पुलिस स्टेशन में जाते हैं, तो वहां पे उसको बड़े ऑनर के साथ किया जाता है, जो मिले होता है कि तुम नहीं रहते जाते हो. ये जस्ट स्टोरीज है. हां, आप कह सकते हैं कि विलेज एरियाज में या बैकवर्ड एरियाज में वहां पे ये चीज हो, लेकिन सिटीज के अंदर ऐसा नहीं है. और दूसरी बात ये है कि मीडिया जितना एक्टिव हो चुका है, कोई भी डिपार्टमेंट अब पहले की तरह नहीं चल रहा, लोग बड़ा कैलकुलेटेड वे में मूव करते हैं लाइफ के. मीडिया चलता है पॉजिटिव सेंस में, मीडिया में एक चैनल हो तो आप कह सकते हैं. अब तो जितने चैनल है हर कोई दूसरे पे नुक्ता चीनी करता है. जितना मीडिया आज अब पॉजिटिव चल रहा है कभी जिंदगी में चला ही नहीं है, पहले देखा ही नहीं. नहीं, ऐसा नहीं है, बहुत सी चीजें हैं. तो ये जो प्रैक्टिस है रूरल एरियाज में ज्यादा है. नेक्स्ट है एसिड थ्रोइंग. यू पीपल आर फैमिलियर विद दिस. एसिड थ्रोइंग इज एन अदर ब्रूटल फॉर्म ऑफ वायलेंस दैट वी कैन सी इन आवर कंट्री. इसमें क्या होता है, इसमें जो रिपेट्रेटर होता है वो एसिड थ्रो करता है विक्टिम पे, उसके फेस पे, और टू डिसफिगर देयर फेस, बर्न टिश्यूज ऑफ बॉडी, बोन्स एंड इवन डिसॉल्व देम. यू नो जैसे पहले बताया कि इस्लाम इस चीज की इजाजत नहीं देता. इस्लाम ने वुमेन को कंप्लीट लिबर्टी दी है. So in urban areas of Pakistan, marriages take place with girl consent, you know, but in villages this doesn't happen. Next you add isko aap rape ya gang rape kehte hain. This is an other form of violence. Isko bhi aap de sakte hain, isme maine kya discussion karni hai. Uske baad abduction ya kidnapping hai. Kidnapping ka matlab hota hai to take away a person against his will by use of force and fraud and keeping person in false imprisonment without any legal authority either for ransom or for some other criminal activity.
क्या आप किसी को बगैर किसी कानून के कहीं पे जो है वो पकड़ लेते हैं, कैद कर लेते हैं? इसमें आपके दो पर्पजल हो सकते हैं, या तो आपने अगवा बराए तावान किया है या किसी और क्रिमिनल एक्टिविटी के लिए किया है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में जेंडर बेस्ड वायलेंस में यूजुअली जो मेल्स हैं, जो यंग एज मेन हैं, अबडक्ट आर किडनैप फॉर रैंसम। मेल्स को ज्यादातर जो अबडक्ट किया जाता है, अगवा किया जाता है, वो रैंसम के लिए होता है। और फीमेल्स को जो है, या इसमें आप देखेंगे गवर्नमेंट आर स्टेट अथॉरिटी टू रिलीज द किडनैपर्स कंपेनियन। बाद ऐसा होता है कि कोई दहशतगर्द तंजीम है या कोई क्रिमिनल गैंग है, वो कुछ लोगों को किडनैप कर लेता है और फिर गवर्नमेंट से जो है इसके विवर्स जो है वो किसी भी अपने दोस्तों की या अपने कोई जो साथ दोस्त है उनकी रिहाई मांगता है। इसकी मैंने फर्स्ट एग्जाम्पल आपको दी थी कि ये मैच था और वहां पे पैलेस्टाइन के जो टेररिस्ट थे, पैलेस्टाइन के जो लोग थे, उन्होंने इसराइल के कुछ प्लेयर्स को किडनैप किया था अपने साथियों को छुड़वाने के लिए। तो फर्स्ट ये चीज वहां से शुरू हुई। बट समटाइम फीमेल्स आर आल्सो एब्डक्टेड। तो टेररिज्म में सर रैंसम से क्या मतलब? रैंसम कहते हैं तावान, पैसे मांगने किसी से। अब वहां पर तावान नहीं होता, किसी मेल ओनर के बेटे को अगवा कर लिया या उसकी बेटी को अगवा कर लिया या उसको खुद को अगवा कर लिया कि फैमिली वाले पीछे से पैसे दे तो फिर छोड़ेंगे, इसको कहते हैं किडनैप फॉर रैंसम। उसके बाद डोमेस्टिक टॉर्चर, घरों में टॉर्चर, यू पीपल आर वेरी फैमिलियर विद दिस, हमारे घरों में यही कुछ चलता है अक्सर, ठीक है। इसमें आप कह रहे सास बहू की लड़ाई, फिर बात होगा फिजिकल वायलेंस तक की चीजें पहुंच जाती हैं, अगर इलिटरेट या अनएजुकेटेड फैमिलीज हैं, ठीक है। इवन बात दफा जो है ये होमिसाइड तक मामला चला जाता है, इट्स आल्सो वेरी कॉमन। और इसमें ज्यादातर जो है हमारे यू कैन से पॉवर्टी का रोल होता है या इलिटरेसी का रोल होता है, दो। और तीसरा, आप डॉक्यूमेंट करें या ना करें, कुछ जो है उसमें आपके खानदानी होने या ना होने का साइकोलॉजिकल, उसमें वो वही कह रहा हूँ ना, कल्चर भी आ जाएगा। कल्चर नहीं, कल्चर डजंट परमिट। जितना कल्चर आपका अच्छा है कहीं पे भी नहीं है। जब ट्रेडिशनली चलती आ रही है, ट्रेडिशनली देखिए मेरी बात सुन, एजुकेशन क्या कर रही है? एजुकेशन यही कहती है ना कि आप उसको मॉडिफाई करें। जब आप नहीं कर रहे आपका कल्चर, तो ये कह रहा है कि आपने फैमिली को चलाना है, ये सबसे बेसिक इंस्टीट्यूशन है लाइफ का, तो फिर कल्चर खराब तो नहीं कर रहा उसको। उसमें अगर खराब हो रहा है तो उसमें आप कल्चर को इल्जाम नहीं देंगे। अगर 100 का आ रहा है, 100 में से 70 ठीक भी तो चल रहे, वो भी कल्चर की वजह से चल रहे। और जहां मेरी बात सुने, जहां प्रॉब्लम आ रही है, मैंने बताया या पॉवर्टी है या इलिटरेसी है या साइकोलॉजिकल इश्यू है। जहां पर दो डिफरेंट कल्चर आते हैं वहां पर तो लड़ाई होती नहीं, होती नहीं। आप इस चीज को चेंज करें। मैंने जमीना डेलीक्वेंसी में क्या बताया था कि आपके पेरेंट्स ने अपने सोशियो इकोनॉमिक कॉन्टेक्स्ट में रहते हुए, अपने एजुकेशन लेवल पे रहते हुए, सोसाइटी के डिफरेंट जो है वो बार्स के अंदर रहते हुए, अगर आपको उन्होंने अपने तरीके से नरिश किया है, तो आप अकॉर्डिंग टू द टुडेस सर्कमस्टेंसेस आगे अपनी ऑफस्प्रिंग की नरिश करते हो। उसके बाद कस्टोडियल वायलेंस है, ये भी ब्रूटल फॉर्म ऑफ इनजस्टिस है। In many of the cases, police has subjected the aroused accused under severe torture for two reasons: to force the person to confess about the criminal act, show efficiency in investigation, or extort bribery. आपने देखा होगा कि अक्सर जिन लोगों को पुलिस अरेस्ट कर लेती है, तो पुलिस उन पर वायलेंस करती है, उन पर तशद्दुद करती है। तो उसकी दो रीजन होती है, या तो उनको मनाने के लिए, ठीक है, और या पैसे लेने के लिए, ब्राइबरी के लिए। तो ये भी जो है ये ह्यूमन राइट्स की स्ट्रिक्ट वायोलेशन है और जेंडर बेस्ड वायलेंस इसको कहेंगे।
ठीक है, अभी मैं फीमेल से रिलेटेड जेंडर पे इस बारे में पढ़ा रहा हूँ। अभी ये तो अपने सर वाई और जेंडर क्राइम का लिंक सर इसमें तो एक भी ऐसा नहीं है जिसमें सर आप कह सके ये तो टोटली वो फीमेल को टच कर रहा है, सर ये सारे का सारा सर मेल को भी टच कर रहा है। मैं अभी मैंने कहा फीमेल के कॉन्टेक्स्ट को पूरा कर लूँ, फिर मैं बताता हूँ कि मेल के राइट कहाँ कहाँ वायलेट हो रहे हैं, मैं उस पर भी आता हूँ। उसके बाद सेक्सुअल हरासमेंट है, तो यू पीपल आर फैमिलियर विद दिस, ये मैंने बड़ी डिटेल में डिस्कस कर दिया और आप लोग इसको जानते भी हैं समझते भी हैं। अब मैं आता हूँ जी कि हाउ द मेल्स आर वायलेटेड इन आवर सोसाइटी। फीमेल में डॉगी जो है ये वॉलेस में आएगा हा? जो कहते हैं डॉगी क्या कहते हैं जहेज जो लेते हैं ये वॉलेस है कि ये देखिए डॉगी इज अ पार्ट ऑफ वॉलेस, इनफैक्ट डॉगी इटसेल्फ इज नॉट अ वॉलेस। जब डिमांड करते हैं तो वॉलेस ही है ना, कि मैं वही कह रहा हूँ ना कि वो फिर इकोनॉमिक में आ गया ना, इकोनॉमिक कॉजेस, इसके पीछे इकोनॉमिक कॉजेस भी है, इसके पीछे कुछ ट्रेडिशनल कॉजेस भी आ गए। ट्रेडिशनल सेंस में कि लोधी अगर सम्मान नहीं होगा लोग हमें क्या कहेंगे, तो इसके पीछे इकोनॉमिक में कि ठीक है जी जो है वो बेटे की शादी को सोर्स ऑफ अर्निंग बना लिए थे, करते हैं लोग, पीपल डू सो मेनी थिंग्स, हमारी सोसाइटी में सब कुछ चलता है। तो अब मैं आता हूँ जी जब जी देखिए अगर तो पाकिस्तान का जिक्र है तो आपने एक्सक्लूसिवली पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखना है, अगर पाकिस्तान का जिक्र नहीं है तो फिर आपने साइटेशन पाकिस्तान से दे देनी हर एक के अंदर। अगर आपको किसी और कंट्री की कोई साइटेशन है आपके माइंड में तो आप वो कर सकते हैं, ठीक है, लाइक आप अफगानिस्तान की करते हैं। अब तो यू कह रहे हैं लेकिन अगर वो सिर्फ पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट से बात कर रहा है फिर पाकिस्तान में रहना है आपने, अगर वो जनरल कह रहा है फिर आप जहाँ की मर्जी एग्जाम्पल दे सकते हैं, लेकिन एग्जाम्पल देते हुए जहन में रखना जैसे मैंने जनरलाइज्ड डेलिंक्वेंसी के कुछ ज्योग्राफिक एस्पेक्ट्स को डिस्कस किया था, तो इसमें भी आपने जो कंट्री है उसमें जो चल रहा है उसकी बेसिस पे लिखना है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपकी एक एग्जाम्पल देता हूँ, ईरान के अंदर इस्लामी इंकलाब चल रहा है आपको पता है, ठीक है, अब वहां पे क्या है, ये बेसिकली एक सो कॉल्ड इम्पोज सिस्टम है। अब लोगों को वहां पे मैं उसकी एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ, मेरा एक दोस्त था यूएसए मेरे साथ निवास बेसिकली फ्रॉम द ईरान और वो गैर मुस्लिम हो चुका था, और मैंने उससे पूछा, मैंने कहा यू हाउ लीड लाइफ देयर, कहता है ईरान में अगर आप ड्रिंकिंग करते हैं तो आपको कोड़े मारे जाते हैं। मैंने कहा यू डू हेयर then how you eat there, how you spend your time there, how you fulfill this demand? kehta hum jo hai wo teen char dost gaadi karwate border pe chale jate, saath turki hai, turki mein hamara aana jana hume visa nahi chahiye, hum wahan rehte hain, jo jo hame zarurat hai hum puri karte hain wapas aa jate hain. mere kehne ka maqsad ye hai, main yahan pe aapko ek example ye dena chahunga ki aap jab restrictions ko jo hai wo is tarah se impose karte hain कि उसमें साथ जुल्म और जबर का आंसर आता है तो पीपल फाइंड द वेज टू गेट रिड ऑफ देम। आपने एग्जांपल देखी होगी लॉकडाउन की, आई एम टोटली अगेंस्ट दिस लॉकडाउन। अब लॉकडाउन में आपका असल पर्पस क्या है इस सारे सिस्टम के पीछे, कि आपने कहीं पे रश नहीं पड़ने देना। तो अगर सिंपल ये किया जाता कि हर चीज को 24 आवर ओपन किया जाता, लेकिन पब्लिक से रिक्वेस्ट ये की जाती कि आपने रश नहीं पड़ने देना, ना आपकी इकोनॉमी डिस्टर्ब होती, ना आपका कोई और सिस्टम डिस्टर्ब होता, और ना आज डिजीज इस लेवल तक फैलती। आपने देखा होगा कि जब ये सुबह 6 से शाम 6 या 8 से 6 तक का सिलसिला था तो शाम 6 बजे जितना रश पड़ता था, जितना रश पड़ता था वो पूरे दिन की कसर पूरी कर देता। रिसेंटली फ्री ट्रैफिक पड़ रहा है, मैं भी तकरीबन को मोर देन 100 किलोमीटर सफर करके आया हूँ बाइक पे, चंद एक बसेस चल रही हैं, लेकिन उनमें रश इतना है कि अब वो लोग अगर उस बस के अंदर एक बंदा कंटेमिनेटेड है तो हाउ मेनी विल बी अफेक्टेड, और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में कितने लोग आगे डिस्टर्ब होंगे। इसी तरह मैं ये कहता हूँ
कि आप सिस्टम को इतना जो है उसको इतना करें टेंशन कि लोग फिर उससे फरार के रॉन्ग वे से निकाले। फॉर एग्जांपल बच्चा है ना घर में, आप उसके बिना वजह सख्ती करेंगे तो वो इलीगल वे से निकालेगा कि उसने किस तरह एस्केप हासिल करना। फॉर एग्जांपल आप उसको कहते हैं बस बैठ के पढ़ते रहना तो उसके पेट में दर्द भी होगा, उसको हर घंटे बाद वॉशरूम भी जाना पड़ेगा, किस लिए? बैलेंस कर रहे हैं। ह्यूमन लाइफ को अल्लाह ने पूरे बैलेंस सिस्टम में बनाया। जब हम इसको इंबैलेंस की तरफ लेके जाते हैं या इस पे किसी किस्म की जो है वो कहीं से कुछ चीज इम्पोज करने की कोशिश करते हैं तो ये अपने आप को रीएडजस्ट। मैं इसमें ये भी नहीं कह रहा कि आप जो है वो गो टू वर्ड व्हाटएवर यू वांट। देखिए वी आर रेशनल, ठीक है, वी आर वाइज, वी नो व्हाट आर गुड एंड बैड, तो डिसीजन शुड बी टेकन बेस्ड अपॉन द रियलिटी not based upon the impositions, ठीक है? तो अब मैं बात कर रहा हूँ कि how ways are violated। जी। मेरा क्वेश्चन ये है कि आपने जिस दिन कहा था कि जो इस्लामी सजाएं होनी चाहिए उसे सोसाइटी के जगह वो क्राइम्स कम होते हैं, तो ईरान में अगर उसपे फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को एजुकेट तो कर लें कि इस चीज के नुकसान क्या है। आप एक पॉलिटिकल सिस्टम को इंप्लीमेंट करने के लिए इस्लाम का क्यों सहारा दे रहे हैं? अफगानिस्तान में भी यही हुआ। आप एक पॉलिटिकल सिस्टम को इंप्लीमेंट करने के लिए रिलीजन का सहारा क्यों ले रहे हैं? आप इंडिपेंडेंट इलेक्शन करवाए, इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट लेके आए और उस गवर्नमेंट से कहें इस्लामिक सिस्टम को इंपोज कर दे, नो वन विल गेट अवे। जैसे ये इंपोज कर रहे हैं वो भी तो गलत तरीके से काम कर रहे हैं, ये भी नहीं है वोटिंग सिस्टम। नो वन विल गेट अवे फ्रॉम द सिस्टम। मैंने आपको एग्जांपल वहां की क्यों दी है, मैंने सऊदी अरेबिया की क्यों नहीं दी? अब सऊदी अरेबिया में भी जो है वो सजाएं हैं इस चीज पे, हर हफ्ते के दिन मार रहे, फ्राइडे वाले दिन जुमे के बाद सजाएं दी जाती हैं, ठीक है, इवन जलाद सर भी कदम करता है लोगों की। लेकिन क्या है कि वहां का सिस्टम जितना भी है दैट इज गवर्न्ड बाय द लॉ, ठीक है, और उस लॉ के अंदर जो है इस्लाम को बेसिक कंपोनेंट बनाया हुआ है। इस्लाम ईरान में ऐसा नहीं है, ईरान में एक पॉलिटिकल सिस्टम को सेव करने के लिए जो है तो इस्लाम का नाम यूज किया गया। दिस इज द डिफरेंस। मैंने आपको कोई और की एग्जांपल नहीं दे दी। और फिर दूसरी बात यह है कि हर चीज के लिए मतलब मैंने उस दिन बात की इस्लामिक पनिशमेंट की, मैंने उस दिन भी कहा, मैं आज भी कह रहा हूँ कि इस्लामिक पनिशमेंट का बुनियादी मकसद आपको डराना है ताकि आप क्राइम की तरफ जाए, ताकि आप क्राइम की तरफ मुंह भी ना करें। मसलन हजरत उमर के दौर में, मैं आपको उसकी एक एग्जांपल देता हूँ, हजरत उमर के दौर में चोर की एक दफा क्या हक पड़ गया था, तो आपने चोर की सजा को रोक दिया था, चोरी की सजा रोक दी थी, किस लिए? कि लोग मजबूर हैं। तो आप पहले सोसाइटी के उस सारे सिस्टम को तो पूरा कर लें। अब देखें अगर आप कंपेयर करते हैं इसको सऊदी अरेबिया को और ईरान को इकोनॉमिक फ्रंट पे, अब सऊदी अरेबिया में जब नमाज का वक्त होता है लोग दुकानें खुली छोड़ के मस्जिद में चले जाते हैं, किसी को चोरी का डर नहीं, किस लिए? इकोनॉमिकली प्रॉस्पेरस सोसाइटी, पॉलिसीज इस किस्म की है। आप ईरान की करेंसी को उठा के देख लें, इंटरनेशनल कम्युनिटी से अलहदा हो गए, उसकी करेंसी कितनी डिग्रेड कर चुकी है और ऑल पीपल आर लीडिंग देयर लाइफ। और जब लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं है तो आप इस्लामिक पनिशमेंट को कैसे इम्पोज करें? अब शुरू करूं मैं, अभी कौन क्वेश्चन भी है। अच्छा जी, मेल वायलेंस जो है इट गोज साइड बाय साइड। अब इसके सबसे पहली बात तो ये कि हमने बहुत सारे जो राइट्स हैं वो वुमेन प्रोटेक्शन के नाम पे बना दिए जिनका मिस यूज किया जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपका वुमेन प्रोटेक्शन बिल है, इस पे बहुत सारे ऑब्जेक्शन रेज हुए। दूसरी बात यह है कि
बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिसमें मेल्स जो हैं दे सफर बट दे रिमेन साइलेंट। आपने एक एग्जांपल सुनी होगी कि मर्द सारा दिन बाहर से धक्के खा के और लोगों की बातें बर्दाश्त करता है इसलिए अपनी फैमिली की जिंदगी याद। तो अब वो जो वायरस को बर्दाश्त कर रहा है, एक लेबरर है, एक कॉमन मैन है, वो अपनी कैपेसिटी से ज्यादा वर्क कर रहा है, तो दिस इज वायरस। फिर मेल्स की वायरस और कहां है, इसमें आप देखेंगे मेनी ए टाइम्स पीपल डू ओवर वर्क इन द फैक्ट्रीज, मेनी ए टाइम्स दे आर डिस्क्रिमिनेटेड ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट एंड सम प्लेस, मेनी ए टाइम्स दे हैव टू डू वर्क एट द प्लेस ऑफ अदर्स। ठीक है, तो इसमें यू है कि जो मेल वायलेंस है, वायलेंस विद मेल्स, दिस इज हिडन। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं वर्क प्लेस में, खासतौर पर हमारे कंट्रीज के अंदर है कि अब अगर आप अपने बॉस के लाइकिंग ग्रुप में नहीं है तो आपको अपनी वर्क प्लेसेस पे मेल होते हुए बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सामना करना है। आपको बहुत सी एक्स्ट्रा असाइनमेंट्स दी जा सकती है, आप पे बिना वजह ब्लेम्स लगाए जा सकते हैं, आपको बिना वजह इंक्वायरीज में घसीटा जा सकता है। सिमिलरली अगर जो है वो वुमेन से रिलेटेड ये है कि आपने फिर लाभ तो बहुत सारे बना दिए लेकिन आप जाकर कोर्ट्स में देखें कि कितने ऐसे मेल्स हैं जिनको बेजा इल्जामात का सामना करना पड़ा। मैंने बहुत सी एग्जांपल्स देखी है, मेरे एक जूनियर थे आजकल वो लाहौर में है और वो नॉन रजिस्टर्ड पोस्ट में था, इस जगह वो जॉब कर रहा है, अब वहां से किसी दूसरे बंदे ने कहा मैंने यहाँ ट्रांसफर करवा दिया, तो उसने एक ऐसा अनफेयर मीन यूज किया कि उसमें उसने एक फीमेल को इस्तेमाल करते हुए उस शख्स को ब्लेम किया और ब्लेम करने के बाद उसे कहा कि यार यहाँ से अपनी ट्रांसफर करवा दे और या आपको जो है वो यूएस यू हैव टू गो टू बिहाइंड द पास। तो इस तरह के बहुत से ऐसे इंसिडेंट्स हैं जो हमें बियर करना पड़ते हैं। दूसरा ये है कि रिपोर्ट नहीं होता, बताया नहीं जाता, इसको लाजमी नहीं लिया जाता। मैनी ऑफ द मेल्स इन आवर सोसाइटी दे आर फेसिंग वायलेंस फ्रॉम देयर इमीडिएट सोसाइटीज, फ्रॉम देयर फैमिलीज। अब उस फैमिलीज के अंदर देयर स्पाउसेस आर आल्सो एंड देयर अदर फैमिली मेंबर्स आर आल्सो। फॉर एग्जांपल मैं इसकी बिगेस्ट एग्जांपल आपको देता हूं कि एक शख्स है, जैसे आपने अक्सर ये फेसबुक पे भी या इस पे व्हाट्सएप पे भी स्टेटस लगे होते हैं कि बड़ा भाई बाहर बेचारा मजदूर बन के काम कर रहा है, छोटा यहाँ पे अय्याशियां कर रहा है, कि वो सफर कर रहा है वहां और बाकी सब लोग यहाँ पे दे आर जस्ट टू स्पेंड देयर। तो ये भी वायलेंस पे एक पार्ट, देयर आर सो मेनी थिंग्स दैट आर द पार्ट ऑफ द वायलेंस। चूंकि अजान हो रही है, अजान बता दिया, हो गया।
तो इसमें चूंकि हमारे मिथ बन चुका है और मिथ में ये है कि ज्यादातर क्राइम्स जो हैं दे आर रिलेटेड टू द वुमेन एंड सम टाइम टू द चिल्ड्रन, ठीक है। और उसमें क्राइम के अंदर जैसे मैंने उस दिन मीडिया एंड क्राइम्स का एक टॉपिक आपको पढ़ाया, तो उसमें मैंने कहा था कि विक्टिम के कुछ कैरेक्टर्स होते हैं, तो जो वल्नरेबल सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी हैं उसमें ज्यादातर जो है वुमेन आएगी या चिल्ड्रन आएगी कि जो किसी को हार्म नहीं पहुंचा सकते, ठीक है। बाकी चूंकि हमारा ये टॉपिक है हम इसमें कोई रिसर्च नहीं कर रहे तो थोड़ा बहुत उससे रिलेटेड आप लिखते, अदरवाइज ऑन इक्वल लेवल द क्राइम्स अगेंस्ट मेन आर आल्सो प्रेजेंट इन सोसाइटी। उसके बाद हमारा टॉपिक है, बाद दफा वो नोट दे देता है पांच नंबर का जी, जो मैंने आपको कागज बताए उसी को ड्रेस कर दे तो इक्वल राइट्स दे उनको एजुकेशन में, जिंदगी के आज फियर के अंदर जो लाइट एडमिनिस्ट्रेशन उसको बेहतर बनाए, लोगों को एजुकेट करें, लोगों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करें, फिर आपके साथ जो कोई ज्यादती हो रही किसी किस्म की यू कम फॉरवर्ड टू स्पीक फॉर दैट एट डिफरेंट फोरम, ठीक है। फिर उसके बाद जो जुडिशियल बैरियर हैं उनको हटाया जाए, फिर उसके बाद जो उनकी नर्सिंग है जो ट्रेनिंग फ्रॉम होम है उसको ऐसे तरीके से स्टार्ट किया जाए, उनकी मेंटालिटी को इस लिहाज से चेंज किया जाए कि दे शुड कंसीडर देमसेल्फ इक्वल टू द मैन इन ईच एंड एवरी रेस्पेक्ट, ठीक है। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है क्राइम्स एंड अर्बनाइजेशन, यू कैन से हाउ द क्राइम्स आर रिलेटेड टू अर्बनाइजेशन। You know, urbanization is an ongoing process in the world, and with the passing time, the population in the cities is increasing. आज मैं पढ़ रहा था एक सर्वे कि 2030 तक दुनिया के अंदर 0.7% world population जो है, it will be in the urban areas. अगर हम 1980s की बात करते हैं तो only our 20% population was in the urban area. So with the passage, with the movement of the population from villages to the urban area, you can say urbanization, there are so many things associated and one most important thing are the crimes. Because of the urbanization, because economic progress, economic prosperity of the countries is directly linked with the urbanization. Because the urban areas, the cities, they are hubs for the commercial activities, the industries, they are also installed like near the cities, okay. So that is why we can't say that if the urbanization is the cause of crime, we should start the urbanization. No, this is not the solution. Rather, we have to go for the root causes, that what are the causes that trigger this with the urbanization. So first of all, what type of crimes are specifically related with the urbanization? The first type of crimes are the street crimes. In villages, इस तरह है कि अभी थोड़ी देर पहले डीसी ऑफिस की तरफ से एक टीम विजिट करके गई है, इसको आज तो हमने नहीं लिया है। तो जो लोग बाइक्स पे हैं, बाइक्स आप नेशनल हॉस्पिटल लगा के गए क्लासेस नहीं बंद करते, एनीवे देखेंगे व्हाट टू डू।
तो सबसे पहले टाइप के जो क्राइम है दे आर द स्ट्रीट क्राइम्स. यू नो कि स्ट्रीट क्राइम्स का जो फिनोमेना है इसमें जितने भी एक्ट्स हैं, सही लड़की जैसे कह रही है कि कोरिलेशन हम खुद कर रहे हैं और हम ही क्रिमिनल हो रहे हैं. नहीं, ये तो एक मजबूरी क्या है, ऐसी है हमारी सिचुएशन. ये आप अपनी कंप्लेंट रिकॉर्ड करवाएं या हम भी क्रिमिनल हुए ना इसे. तो पनिशेबल बाय लॉ दैट आर कमिटेड ऑन द स्ट्रीट, जिसमें सारे क्राइम आ जाते हैं, जिसमें पर्सन गन डाउन ड्यू टू ट्रैफिक आल्टरकेशन विद कॉन्स्टिट्यूट मर्डर्स, पैडिंग ऑफ इलिसिट ड्रग्स ऑन द स्ट्रीट, जितने भी स्ट्रीट क्राइम हैं, जिसमें स्नैचिंग ऑफ द पर्सन, किडनैपिंग, ठीक है, या यू कैन से रॉबरी, ऑल दीस थिंग्स दे आर रिलेटेड टू द सिटी एरियाज. मतलब विलेजेस में स्ट्रीट क्राइम्स नहीं होते. विलेजेस के अंदर स्ट्रीट क्राइम्स नहीं होते. क्यों नहीं होते? कि विलेजेस के अंदर जो है एवरीवन नो ईच अदर. वहां रॉबरी हो सकती है, मतलब किस किस्म की, किसी के जो जानवर खोले जा सकते हैं, किसी की फसल को आग लगाई जा सकती है, या किसी के घर में डाका डलवाया जा सकता है रात को, और उसको डाका भी नहीं कहते, उसको चोरी कहते हैं. ठीक है, तो ये जो चीजें हैं दे आर रिलेटेड टू द सिटीज, टू द अर्बन एरियाज. फर्क इसमें यह होता है कि जो चोरी है वो छुप के की जाती है, जो डाका है वो गन पॉइंट पे होता है. ये बड़े चोरी भी तो गन पॉइंट पे हो सकती है, तो डाका कहेंगे ना जिसमें गन पॉइंट आ जाती है. वकील साहब इन दोनों में डिफरेंस बताएंगे. चोरी में आप देखेंगे चोर जो है वो खामोशी से आके चीज ले के करता है. आपको पता नहीं चलता, आप सोए होते हैं. आगे गन पॉइंट पे सारा कुछ. उसके बाद विद द इंक्रीज इन ऑर्गेनाइजेशन ड्रग ट्रैफिकिंग का काम बहुत बढ़ा. ड्रग ट्रैफिकिंग, ड्रग पुशिंग. आप देखिए हमारी सोसाइटी के अंदर आज कितने लोग जो हैं वो एडिक्ट्स हैं. आज भी आप विलेजेस में लोगों की इतनी बड़ी तादाद को ड्रग एडिक्ट नहीं देखते, बट सिटीज के अंदर ज्यादा है. उसकी रीजन यह है कि एक तो जो विलेजेस के लोग हैं दे नो ईच अदर, एंड इफ समवन इज इन्वॉल्वड इन सच सॉर्ट ऑफ एन अदर्स ट्राई टू लीव अवे फ्रॉम स्टिग्मेटाइजेशन ज्यादा है वहां. लेकिन सिटीज के अंदर यू नो किसी को किसी का पता नहीं है, एंड एवरीथिंग इज गोइंग ऑन. वहां पे ड्रग पुशर भी और ड्रग एडिक्ट भी दोनों के स्टिग्मेटाइजेशन का ज्यादा इशू है. तो पीपल गेट अवॉइड फ्रॉम दिस. मतलब वहां जो ड्रग पुशर है उसको भी ये, अगर मैंने यहां ऐसी चीजें बेची तो गांव वालों ने जूते मारने हैं मुझे कि ये कौन सा नया काम शुरू कर लिया. अब जो शुरू करेगा उसको भी पता है कि मेरी फैमिली तक, मेरे खानदान तक, मेरे कुंबे कबीले तक बात पहुंची तो मुझे खैर नहीं है मेरी. ठीक है, और हाइडिंग प्लेसेस ही ज्यादा होती वहां के लोगों के पास. घर है, किसी दोस्त के पास है, और या तीसरी जगह डेरा है. ठीक है, देयर इज नो अदर प्लेस. तो दैट इज व्हाई वहां पे स्टिग्मेटाइजेशन का इश्यू दोनों के लिए ज्यादा है. बट अगर हम सिटीज की बात करते हैं तो यहाँ हाइडिंग प्लेसेस ज्यादा है, यहाँ स्टिग्मेटाइजेशन का इतना इश्यू नहीं है. पॉपुलेशन तो ज्यादा है सिटीज में, तो हाइडिंग प्लेसेस ज्यादा. जब पॉपुलेशन ज्यादा है तो हाइडिंग प्लेसेस भी ज्यादा होंगे. आज कोई और आपका दोस्त है, कल कोई और बन जाएगा, नो इशू. ठीक है, और दूसरी बात यह कि यहाँ स्टिग्मेटाइजेशन का भी इशू नहीं है. और थर्ड ये कि सिटी लाइफ के अंदर जितनी हसल एंड बसल है, जितनी एक्टिविटी है, जिस तरह का नफसा नफसी का समा है, नो वन हैज द टाइम टू थिंक अबाउट अदर पर्सन. एंड इवन ये जो आपका कानूनी कल्चर आ रहा है इसके अंदर नो वन नो अदर्स. इवन महलों के अंदर आज भी वही कुछ है. सिटीज के अंदर आप महलों में चले जाए तो आज भी वही कुछ है. बहुत सारे विलेज लाइक कैरेक्टर आपको मिलते हैं, लोग एक दूसरे की तरफ आते जाते हैं, हर चीज का पता होता है कि कहां क्या हो रहा है. बट कानूनी की बात है तो एवरीवन इज ओपन, एवरीवन इज एट हिज ओन डिस्क्रिशन, नो वन कैन स्टॉप हिम. लोगों ने अपने आप को महदूद कर दिया. एक सेकंड में कॉल.
भी मिल जाएगा। थर्ड इशू है वो फिर वही है वायलेंस क्राइम अगेंस्ट वुमेन एंड चिल्ड्रन। पहला स्पेसिफिक क्राइम ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड स्टेट क्राइम है, दूसरा ड्रग ट्रैफिकिंग है, तीसरा वायलेंस क्राइम अगेंस्ट वुमेन एंड चिल्ड्रन। यहाँ पे फिर बात वही है कि व्हाई वुमेन एंड चिल्ड्रन आर देयर विक्टिम, बिकॉज दे आर इनोसेंट सेक्शन ऑफ द सोसाइटी, दे आर मोर वल्नरेबल, they can be easily preyed, they can be easily captured, they can be easily attacked. अब इंजिस के अंदर ये चीज क्यों नहीं है? फिर बात वो स्टिग्मेटाइजेशन की, क्या आप इंजिस में ऐसा क्राइम नहीं कर सकते? आप इंजिस के अंदर आपका जो मुखालफ है उसकी टांगें तो तोड़ सकते हैं जाते हुए, फायर तो मार सकते हैं उसको, लेकिन आप किसी की इज्जत पे हाथ नहीं उठा सकते। आप जी आपको हर किसी के बेटे का पता है और फीमेल भी जो रह रही है सबका पता है कि ये फलां की हमशीरा है, ये फलां की मदर है, ठीक है। तो आपके अंदर एक जो मॉरल वैल्यू है इट विल नॉट make you do that, but in cities aapke nazdeek koi bhi hai wo just aapka jo hai wo prey hai, wo aapka shikar hai, aapne usko shikar karna hai, aap nahi jante who is that. Iske piche bhi kuch wahi karan hai ki ek hustle and bustle wali life, stigmatization ka issue nahi hai, acquaintance nahi hai, ye sari cheeze aa jati hai. And the fourth caste, fourth type of crime that is linked with cities, वो ज्यादातर है टेररिस्टिक एक्टिविटीज। जो यूथ है वो टेररिस्टिक एक्टिविटीज में भी इन्वॉल्व है, किस लिए? कि दे आर मोर एक्सेसिबल टू टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी के साथ उनके एक्सेस ज्यादा है, उनके लिंक्स ज्यादा है, और यहाँ पे जो इंटरकनेक्टेड नेटवर्क है वो ज्यादा है, ठीक है। तो ये चार तरह के क्राइम्स जो है दे आर एसोसिएटेड विद ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद इसकी कॉजेस क्या है? इसकी कागज में पहली कागज जहां पे भी क्राइम आ गए, कारो जेमिनाइन डेलिक्वेंसी है, कारो क्राइम अगेंस्ट जो है वुमेन है, कारो क्राइम अगेंस्ट ऑर्गेनाइजेशन रिलेटेड क्राइम है, क्राइम अगेंस्ट मिनोरिटीज है, क्राइम की पहली कागज दुनिया में है पॉवर्टी। सेकंड कागज लॉस्ट फैमिली वैल्यूज, इस पर मैं बड़ी डिटेल बहस कर चुका हूँ एक लेक्चर में, कि हमारे पास अपने पेरेंट्स के लिए उस दिन टाइम होता है जिस दिन इंटरनेट बंद होता है, फैमिली वैल्यूज खत्म हो चुकी है जी। और उसके बाद वर्किंग मदर्स, तो सिटीज के अंदर मोस्टली मेल एंड फीमेल बोथ डू द जॉब एंड दे डोंट हैव द, जो मैंने जमीन डेलिक्वेंसी में भी बताया था, दे बोथ डोंट हैव द टाइम फॉर देयर किड्स। तो जो चिल्ड्रन है दे आर नॉट प्रॉपरली नरिश्ड, दे आर नॉट प्रॉपरली ब्रॉट अप, एंड व्हाट इट रिजल्ट्स इन, इट रिजल्ट्स इन द जमीन डेलिक्वेंसी इन द चिल्ड्रन, that lead them to be the criminal. And while they are living in the cities, they will be urbanized crime. Crimes in urbanized area. ठीक है? उसके बाद ignorance. सर, ये जब हम working mothers की बात करते हैं तो ये women empowerment के खिलाफ नहीं होती? नहीं, खिलाफ नहीं है, ये एक आप कह लें कि मजबूरी है, balance करना चाहिए, balance करना चाहिए,
आप अगर वर्किंग भी हैं तो आपकी वर्किंग आवर 8 है, आगे आपको अपनी फैमिली को टाइम अगेंस्ट नहीं है। उसके बाद इग्नोरेंस है, तो मेजॉरिटी ऑफ अ पॉपुलेशन डजंट नो मेनी ऑफ अ लॉज एंड रिप्रिक्शन दे फेस वंस दे कमिट वायोलेशन देयर ऑफ, दे डू नॉट नो हाउ मेनी ऑफ देयर राइट ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ रिलेटेड मैटर, मेनी ऑफ आर हेल्पलेस फॉर्स डोंट नो व्हाट डेमोक्रेसी इज ऑल अबाउट हाउ दे कैन मेक इट वर्क। मैं एक बहुत बड़ी बात कहने लगा हूं, हमारे 70% लोगों को अपने वोट के इंपॉर्टेंस का नहीं पता, हमारे 70% लोगों को अपने राइट्स का नहीं पता कि व्हाट आर माय राइट्स, पता किसको है लाइफ। सो किसी को बोलने नहीं देते, कहा सामने डॉक्टर्स आ गए, कहा पुलिस वाले आ गए। तो अगर हमें अपने राइट्स का ही पता चल जाए तो हम सोसाइटी के अंदर बहुत से क्राइम्स को खत्म कर सकते, क्यों कि लॉ का पता ना होने की वजह से बहुत से क्राइम ऐसे हैं जिनको हम खुद अपने। और दूसरी चीज हमारी मसलत है, चले फ्लाट ज्यादा कर रहा है तो खैर है कोई बात नहीं, तो हम जो है वो जुल्म के निजाम के खिलाफ खड़े नहीं होते, मसलत है और हमारी जो ला से अदम वाकफी है अपने राइट्स का नहीं पता। ये कारण सिस्टम की वजह से सर मांग भी खड़ी होती है जी, सर इंडिशियल सिस्टम में ऐसा फ्लॉज की वजह से सर कोई जुल्म के खिलाफ नहीं खड़ा होता, तो पता है कि उसे एक साथ मिलेगा ही नहीं, यही ना सर यही मेन कारण है, इसके अलावा सर और कोई भी कारण आपको ऐसा ही है। अब इससे क्या होता है, वाइडस्प्रेड एपैथी, बेरहमी पैदा होती है सोसाइटी के अंदर, इनडिफरेंस आता है, स्पून फीडिंग सिंड्रोम आता है कि लिखी पड़ी पट्टी पे चलना, ठीक है, फिर इसी तरह लैक ऑफ डिसिप्लिन है। तो ये सारी की सारी चीजें क्या करती हैं, ये ओवरऑल हमारे सिस्टम के अंदर क्रिमिनल एक्टिविटीज को इन्हांस करती है। फिर उसके बाद इनजस्टिस एंड अब्यूज, अब इनजस्टिस जैसे अभी इन्होंने बात की कि जस्टिस इज नॉट प्रिविलेंट इन आवर सोसाइटी, मोस्ट ऑफ द टाइम ये होता है कि एक केस है वो बहुत देर तक चलता है, टाइम भी खत्म नहीं होता, तो लोग ये कहते हैं कि ठीक है ये ज्यादती तो हो गई, जब कोर्ट में जाना है कानून में जाना है तो पता नहीं कितने साल धक्के खाने, तो लोग उस जुल्म को बर्दाश्त करके बैठे रहते हैं। इसका इफेक्ट क्या होता है, इसका इफेक्ट ये है कि जो क्रिमिनल है उसकी हिम्मत और बढ़ती है, जब और बढ़ती है तो सोसाइटी के अंदर और डिस्ट्रक्शन। फिर उसके बाद सॉफ्ट स्टेट अनदर कॉज, ये क्या है, नॉन एनफोर्समेंट ऑफ लॉ एंड ऑर्डिनेंसेस, करप्शन, lack of basic services give rise to lack of discipline and low regard for the law by citizen. मैं आपको इसकी छोटी सी एग्जांपल देता हूं, हमारे बहुत से बल्कि सारे इदारों के अंदर जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं वो बहुत सारे नेग्लिजेंसेस करते हैं, जिनमें पब्लिक नेग्लिजेंसेस हो जाते हैं, जिसके रीसेंट एग्जांपल मैं फैसलाबाद की देता हूं कि अब ये बहुत सारे ऐसे हमारे इस वक्त मोहल्ले हैं, कॉलोनीज हैं कि जिनमें जो सीवरेज वाटर की ट्रीटमेंट नहीं, गलियों में गंदा पानी खड़ा है, who is responsible for that? The department is responsible. तो वो कहते हैं हमारे पास मशीनरी। मैं बता रहा हूँ ना, तो अगर अब मशीनरी किसने परचेज करनी है, डिपार्टमेंट ने करनी है, बजट गवर्नमेंट से डिपार्टमेंट ने लेना है, तो who is responsible? The officers of the department. जब उनको पता है कि अगर हम ये स्लैकनेस कर भी रहे हैं, हम ये नेग्लिजेंस कर भी रहे हैं, तो कुछ भी नहीं होना, किसी ने भी नहीं पूछना, एक इंक्वायरी लगेगी, एट द एंड क्या होगा, क्लीन चिट दे दी जाएगी, ज्यादा से ज्यादा ट्रांसफर कर दिया जाएगा, दो इंक्रीमेंट्स रोक दी जाएंगे, और नतीजा क्या निकलेगा, कुछ भी नहीं, तनख्वाह तो मिलती रहेगी, सर्वे से तो कोई नहीं निकाल सकता, उसका रिजल्ट क्या है, नेग्लिजेंस, सफर कौन कर रहा है, पब्लिक। तो दिस इज आर द क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, क्राइम्स अगेंस्ट पब्लिक। So these type of crimes are also very prevalent in our society. जैसे nepotism है, मैं nepotism को भी एक crime consider करता हूँ। और इसकी मैं एक worst example बताऊँ,
40 लोग लाइन में लगे हुए हैं बैंक के बाहर, मैनेजर का कोई दोस्त आता है उसको प्रोटोकॉल के कोड के साथ अंदर ले जाया जाता है, उसका काम किया जाता है, वापस आ रहा है। तो मैं कहता हूं दिस इज आल्सो अ क्राइम, दिस इज अ क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी कि आप अपनी बारी में चीज नहीं ले, आप सोसाइटी के अंदर डिसरप्शन पैदा कर रहे। इससे क्या होगा, जो बाहर लोग खड़े उनके अंदर एक सेंस ऑफ इंफीरियरिटी पैदा होगी, और जब सेंस ऑफ इंफीरियरिटी आएगी इट कैन लीड देम टुवर्ड क्रिमिनल कि मैं भी कोई गलत वे इस्तेमाल करके किसी को ब्राइबरी देके या बाय प्रेशर अपना काम करके करवाऊं। तो दिस इज आल्सो एसोसिएटेड विद द सिटीज। फिर उसके बाद फियर, ये जो प्रॉब्लम है इसने पूरी सोसाइटी को हैम्पर किया हुआ है। रिच है या पुअर है, पीपल आर अफ्रेड नॉट ओनली व्हाइल दे आर इन स्ट्रीट बट आल्सो राइट इनसाइड देयर होम्स, किडनैपिंग फॉर रैंसम, बैंक रॉबरीज, मर्डर, होमिसाइड्स, इस तरह के हीनियस क्राइम सिटीज में देखें, वी आर नॉट सेफ इन आवर होम्स। रात 10 बजे के बाद हम बगैर से बाहर नहीं निकल सकते, ऐसे ही है ना, पता नहीं कब क्या हो जाते, ठीक है। तो ये वाली जो चीजें जो फियर है सोसाइटी के अंदर, ये भी एक बिगेस्ट कॉज ऑफ क्राइम। एंड अदर देन इट मूवीज, मीडिया का रोल जो मैंने आपको बताया, मॉडर्न टेक्नोलॉजी, फिर उसके बाद लैक ऑफ साउंड क्राइम प्रिवेंशन टेक्निक्स, ब्राइबरी, ये सारी चीजें जो है ये क्राइम रिलेटेड टू ऑर्गेनाइजेशन उसको इंक्रीज कर, मैसिव पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, अनप्लान्ड हाउसिंग, unplanned population settlements, ठीक है, lack of employment opportunities, ठीक है, फिर उसके बाद hidden unemployment, underemployment, ये सारी चीजें समझ आ गई बात की है। टेक्नोलॉजी कितने हेल्प करती क्राइम में, अभी थोड़ी देर बाद यही पढ़ना है साइबर क्राइम, ठीक है जी, 5-7 मिनट रेस्ट कर ले, फिर हम साइबर क्राइम को पढ़ते हैं और उसके साथ जो है ये टेक्नोलॉजीज वगैरह डिस्कस करते हैं कि क्राइम प्रिवेंशन में और क्राइम इंक्रीज में किस तरह से जो है वो अपना रोल प्ले कर रहे हैं। इसकी भी तस्वीर बना दी, मैं तो शेयर भी कर दी हूँ, ये नेट से लिया है तो मैं फॉरवर्ड कर दूंगा। I'm going to go to the hospital.